जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो माशाल्लाह से माशाल्लाह जी, अल्लाह पाक की ज़ात ने बड़ा करम किया है। और देखें माशाल्लाह जी, बराबर ने खाना पीना शुरू कर दिया है। पहले तो यखनी डाल रहे थे, आज दूध डाला है जी। और उसके अंदर ये डबल रोटी के ज़र्रे हैं जी, ब्रेड है। तो माशाल्लाह से आपकी दुआ से इसने खाना शुरू कर दिया। तो सेट भी इंशाल्लाह जी हो जाएगा। बस आप लोगों ने दुआ करनी है। देखें कैसे पसलियाँ निकल आई हैं। बहरहाल ये कि इंशाल्लाह ताला सेट हो जाएगा जी। ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।